क्या तुम्हें पता है आखिर कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? देखो होता क्या है कि दिन में तो हमारा शरीर अलर्ट मोड में रहता है और मसल्स रेडी फॉर एक्शन होती हैं, बट जैसे ही तुम नींद में जाते हो तुम्हारा शरीर रिलैक्स होने लगता है और गले की मसल्स भी चिल पड़ जाती हैं। मतलब जो रास्ता हवा का आने जाने का होता है वो थोड़ा सा बंद हो जाता है। एंड डेट्स वेयर द ड्रामा बिगिन। जब हवा उस छोटे छेद के रास्ते से जबरदस्ती निकलती है तो गले के दरवाजे हिलने लगते हैं। यही था रीजन। लेकिन एक और सवाल आता है कि हर कोई खर्राटे क्यों नहीं लेता? क्योंकि कुछ लोगों के गले का स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग होता है या फिर वो साइड में होते हैं जिससे हवा को निकलने में जगह मिल जाती है। तो अब सब्सक्राइब करो यार।